Hello students, I welcome you once again to this video lecture series. We have completed 6 chapters till now in your book Vistas, and we had started chapter number 7, that is Evans, Tries and O-Level by Colin Dexter in the previous lecture. Today we will start with the explanation of the text of this chapter. As I had already told you, this chapter is a crime fiction. That is, it talks about a criminal, a person who has committed some sort of offense, and so he has been jailed. His name is James Roderick Evans, and mainly we will refer to him as Evans in the entire chapter. So ye jo Evans hai character, who is the main protagonist of this chapter, he is actually a kleptomaniac. Now what is a kleptomaniac? ये एक ऐसा कोई इंसान होता है जिसको एक disorder होता है, and that disorder is kleptomania. And this is a disorder in which the person steals things. Okay, and they steal things of which does not belong to them, obviously. So things which are really of no use to them, like they steal things which do not benefit them either financially or in any other manner. But it is a kind of disease, a disorder of their minds, which makes them steal things, and which is really not in their control. It is a kind of involuntary action. So ऐसे जो लोग होते हैं, ये जो disorder होता है, उनको चीज़ों को लेना, दूसरों की चीज़ों को चुरा लेना, उसकी आदत हो जाती है. सो दिस इज़ द क्राइम, एंड अगर हम इसको और क्राइम से कंपेयर करते हैं, सो वी विल सी दैट इट इज़ नॉट अ वेरी सीरियस ऑफेंस. ओके, दिस क्लेप्टोमेनिया, एंड सो ही इज़ स्टिल, ही हैज़ बीन जेल्ड, एंड ही इज़ living over there, and he has also started taking German classes. Okay, because he has sort of shown a kind of interest in learning the language, that is German, and so he has also been given German classes. So please turn to page number 70, and there we will see what the writer has written. The first line says that it is basically a question that is being asked to the readers. What it is saying, should criminals in prison be given the opportunity of learning and education? So, as we had already discussed in the themes, when we had talked about themes in the previous lecture, we had talked about this crime or punishment versus education as a theme in this chapter. Why? Because we see that jail mein jo criminals rehte hain, unko punishment, they live there as a sort of punishment, okay, for the wrong act that they have done. So वैसे situation में क्या उनको पढ़ने का फिर मौका देना चाहिए? Because education जो है वो उनको benefit करेगी, obviously, in some sort of manner or the other. So the question is left to us to answer कि क्या ऐसे लोगों को हमें पढ़ने लिखने का मौका देना चाहिए या नहीं. So when we come to the end of this chapter's discussion, hopefully you will be able to answer this question. Okay, so moving on, we see that there is this dramatis personae. Now what is dramatis personae? Dramatis personae are the people that we will found in this chapter, like the characters that are present in this chapter. So is chapter mein kaun kaun characters hain dekhte hain. The secretary of the examinations board, okay, then there is the governor of HM prison, Oxford. So ye jo prison ka naam hai, isi mein Evans ko rakha gaya hai as a prisoner, एंड वहाँ के गवर्नर भी इसके एक मेन कैरेक्टर हैं. देन द सेक्रेटरी ऑफ एग्जाम बोर्ड, लाइक जिस जो बोर्ड एग्जामिनेशन बोर्ड जिस जो इसका एग्जाम लेगा, इवेंस का जर्मन का एग्जाम लेगा, उसके सेक्रेटरी इसके एक इम्पॉर्टेंट कैरेक्टर हैं. देन देयर वाज जेम्स इवेंस हिमसेल्फ, हु इज द प्रिजनर, ओके. देन मिस्टर स्टीफन्स, who is a prison officer, Mr. Jackson, who is a prison officer. So these two prison officers also play an important role in this chapter. And the Reverend S. McCleary, an invigilator. Now, this title, the Reverend, that has been given to Mr. McCleary, shows us that he is a sort of a religious person. He is a parson, and he gives sermons in the church.
ही इज अ काइंड ऑफ अ प्रीस्ट. ओके, सो ये प्रीस्ट एक है जो जिनको एज इन्विजिलेटर लाया जाता है उसके एग्जाम को कंडक्ट करवाने के लिए. सो मे क्लियरली इज रियली एन इम्पॉर्टेंट पर्सन इन दिस स्टोरी. देन वी ऑल्सो हैव मिस्टर कार्टर हु इज द डिटेक्टिव सुपरिंटेंडेंट एंड मिस्टर बेल हु इज द डिटेक्टिव चीफ इंस्पेक्टर. सो हम देख रहे हैं कि ज़्यादातर इसमें जो कैरेक्टर्स हैं वो किससे एसोसिएटेड हैं. दे आर एसोसिएटेड विद द जुडिशरी, विद द जेल एंड द वर्किंग्स ऑफ द जेल. एंड एंड देर आर फ्यू कैरेक्टर्स रिलेटेड टू द एग्जामिनेशंस. ओके, एंड एजुकेशन. सो वी हैव बीन इंट्रोड्यूस टू द कैरेक्टर्स. नाउ वी विल मूव ऑन टू द इंट्रोडक्शन दैट इज रिटन. All precautions have been taken to see to it that the O-level German examination arranged in the prison for Evans does not provide him with any means of escape. So, starting में हमें बता दिया गया है कि जो examination होने वाला है Evans का, that has been arranged in such a manner so as to not provide any opportunity to James Evans to escape from the prison. Okay? क्योंकि इट इज़ अ सॉर्ट ऑफ अ रिस्की थिंग टू लाइक अलाउ द पीपल इन द जेल टू स्टडी. एंड बिकॉज वेन दे स्टडी दे मे बी मूव इन एंड आउट, दे हैव टू अटेंड सम क्लासेस और एनी थिंग लाइक दे हैव टू इंटरेक्ट विद अदर पीपल. सो उसमें इंफॉर्मेशन भी ट्रांसफ़र हो सकती है. सो ऑल दीज आर द रिस्क दैट कम अलॉन्ग विद दिस आइडिया ऑफ प्रोवाइडिंग एजुकेशन. ये जो एडुकेशन प्रोवाइड करने का आइडिया है जेल के क्रिमिनल्स को, ये बहुत रिस्की आइडिया क्यों होता है? बिकॉज उससे इंफॉर्मेशन फ्लो हो सकती है, इंफॉर्मेशन ट्रांसफ़र हो सकती है. ठीक है, प्रिजनर्स कहीं इंफॉर्मेशन पहुंचा सकते हैं, कहीं से इंफॉर्मेशन ले सकते हैं. दे कैन हार्म अदर पीपल, दे कैन हार्म द पीपल हु टीच देम. एंड देन सो मेनी रिस्क आर इन्वॉल्व, यू कैन थिंक ऑफ देम. ओके, सो बेसिकली वॉट इज़ बींग टोल्ड ओवर हियर दैट सारे प्रिकॉशंस ले लिए गए थे जस्ट टू मेक श्योर दैट इवेंट्स डज नॉट एस्केप फ्रॉम द प्रिजन. ओके, नाउ वी स्टार्ट विद द टेक्स्ट. इट वॉज इन अर्ली मार्च वेन द सेक्रेटरी ऑफ द एग्जामिनेशन बोर्ड रिसीव द कॉल फ्रॉम ऑक्सफर्ड प्रिजन. इट्स अ स्लाइटली अनयूजल रिक्वेस्ट गवर्नर, बट आई डोंट सी वाई यू शुडंट ट्राई टू हेल्प जस्ट द वन फेलो यू से. सो सेक्रेटरी जो थे एग्जामिनेशंस के, ओके, एग्जामिनेशन बोर्ड के, उनको ऑक्सफोर्ड प्रिजन से कॉल जाती है. सो ऑक्सफोर्ड प्रिजन वही प्रिजन है जहाँ पे इवेंस है एज अ क्रिमिनल, ही हैज़ बीन केप्ट ओवर देयर. सो सेक्रेटरी को कोई रिक्वेस्ट कर रहा है और वो क्या रिक्वेस्ट कर रहा है कि इवेंस को जर्मन का एग्जाम देने का मौका देना चाहिए. ओके, बिकॉज ही हैज़ बीन लर्निंग जर्मन सिंस 6 मंथ्स. सो वॉट डज द सेक्रेटरी से? इट इज़ अ स्लाइटली अनयूजल रिक्वेस्ट गवर्नर, बट आई डोंट सी वाई यू शुडंट ट्राई टू हेल्प जस्ट द वन फेलो यू से. दैट्स इट. चैप कॉल्ड इवेंस स्टार्टेड नाइट क्लासेस इन ओ लेवल जर्मन लास्ट सेप्टेम्बर, सेज ही इज डेड कीन टू गेट सम सॉर्ट ऑफ एकेडमिक क्वालिफिकेशन. सो जब सॉरी जब ऑक्सफोर्ड प्रिजन के गवर्नर ने सेक्रेटरी को कॉल किया ये रिक्वेस्ट करने के लिए कि आप प्लीज़ इवेंट्स का एग्जाम ले लीजिए बिकॉज ही इज़ वेरी मच इंटरेस्टेड इन अचीविंग सम सॉर्ट ऑफ क्वालिफिकेशन, अ काइंड ऑफ अ डिग्री दैट ही नोज इज जर्मन लैंग्वेज. सो ही इज़ वेरी मच इंटरेस्टेड. सो ही हैज़ कॉल्ड द सेक्रेटरी टू आस्क फॉर हिज लाइक अप्रूवल to take this examination for events. Okay, so the secretary is also willing. वो भी मान रहे हैं कि हाँ ये अच्छा आइडिया है, लाइक ओके दिस इज समथिंग गुड एंड आई थिंक वी शुड ट्राई टू हेल्प द प्रिजनर्स इन दिस मैनर. ओके, सो वॉट डज द सेक्रेटरी आस्क? इज ही एनी गुड? ही वॉज द ओनली वन इन द क्लास. So you can say he's had individual tuition all the time. Really, would have cost him a packet if he'd been outside. So, जब secretary पूछ रहे हैं कि क्या वो कुछ भी जानता है? Is he any good in German? उसने कुछ भी सीखा है? So, the governor is backing his claim and telling that he was the only student.
आई वॉज अ ओनली स्टूडेंट इन द एंटायर जर्मन क्लास, सो ऑब्वियसली टीचर का पूरा अटेंशन उसी पे था एंड ही मस्ट हैव लर्नड ऑब्वियसली समथिंग और दी अदर. सो एंड हैड ही स्टडीड जर्मन आउटसाइड इट वुड हैव कॉस्ट हिम अ ग्रेट अमाउंट ऑफ मनी. लेकिन जेल में उसको फ्री ऑफ कॉस्ट, उसने पूरा टीचर का अटेंशन उसी पे था एंड ही मस्ट हैव लर्न समथिंग और दी अदर. सो द गवर्नर इज रियली इंटरेस्टेड इन गेटिंग दिस एग्जाम फॉर इवेंट्स. ओके वेल लेट्स गिव हिम अ चांस शैल वी. That's jolly kind of you. What exactly is the procedure now? Oh, don't worry about that. I'll be sending you all the forms and stuff. What's his name? You say Evans? James Roderick Evans. It sounded rather grand. So, वो आगे बात करते हैं and the secretary asks that so we should give him this chance and I'm agreeing to this and the governor is really happy. So, he asks his name and the governor tells the name. Full name, that is James Roderick Evans. Okay, just one thing, Governor. He's not a violent sort of fellow, is he? I don't want to know his criminal record or anything like that. But, so, ab ye yahan pe hesitate kar rahe hain. Kaun? Secretary of the Examinations Board. Why is he hesitating? He is wanting to know ki kya ye jo Evans hai, ye jo prisoner hai, ye kuch violent sort of fellow to nahi hai? Like, he may harm someone. जो एग्जामिनेशन लेने जाएंगे या जो एग्जामिनेशन कंडक्ट कराएंगे ही में हार्म दोज पीपल. ओके बिकॉज क्रिमिनल जनरली जेल में उस तरह के भी होते हैं. सो ही इज जस्ट ट्राइंग टू कन्फर्म टू द गवर्नर अबाउट दिस. सो वॉट डज द गवर्नर से? नो देर इज नो सॉ रिकॉर्ड ऑफ वायलेंस, क्वाइट अ प्लेजेंट सॉर्ट ऑफ चैप दे टेल मी, बिट ऑफ अ कार्ड रियली, वन ऑफ द स्टार्स एट द क्रिसमस कंसर्ट, इमिटेशंस यू नो सॉर्ट ऑफ थिंग, माई क्यूरवुड स्टफ. No, he's just a congenital kleptomaniac, that's all. The governor was tempted to add something else, but he thought better of it. He'd look after that particular side of things himself. So, governor explain karte hain ki jo Evans hai, wo Christmas concert mein he used to work and wahan pe wo bahut hi pleasant, he's a pleasant sort of a person. He often has a good sort of humor and he is really very easygoing. Evans जो है एंड वो काइंड ऑफ सिली भी है एंड ही इज़ नॉट एट ऑल वायलेंट. सो वो सेक्रेटरी को बिल्कुल ये बात की तसल्ली दे देते हैं दैट ही इज़ नॉट एट ऑल वायलेंट एंड इट इज़ वेरी फाइन टू गेट एन एग्जाम कंडक्टेड फॉर हिम. ओके एंड ही टेल्स हिम दैट ही इज़ जस्ट अ क्लेप्टोमेनिया, congenital kleptomaniac. What is congenital? Congenital is something that is from birth, जो आपके अंदर आपके birth के time से है and it cannot be removed. So it is something involuntary. So इसी तरह ये जो events है इनकी जो ये आदत है, ये kleptomania जो है disorder इनके अंदर, ये उनके बचपन से है. So it is really very hard to cure this stuff, but still he has been imprisoned for this for stealing something somewhere. Okay, so गवर्नर ये सब बताते हैं सेक्रेटरी को एंड आफ्टर दैट ही ऑल्सो ट्राई वॉन्ट्स टू ऐड समथिंग बट देन ही डिसाइड्स अगेंस्ट दैट एंड ही थिंक्स दैट मैं उन चीज़ों का ध्यान रख लूँगा. ओके सो प्रेज्यूमेबली सेड द सेक्रेटरी यू कैन अरेंज अ रूम वेयर नो प्रॉब्लम ही इज इन द सेल ऑन हिज ओन, इफ यू हैव नो ऑब्जेक्शंस ही कैन सिट द एग्जाम इन देयर. सो जब सेक्रेटरी पूछते हैं कि एग्जाम कहाँ पे होगा, यू कैन अरेंज अ रूम, सो व्हाट डज द गवर्नर से? कि वो अपना एग्जाम उसी रूम में देगा जहाँ पे वो रहता है जनरली. सो इन द सेल इन विच ही इज रियली रिसाइडिंग. ओके सो दैट्स फाइन एंड वी कुड ईजली गेट वन ऑफ द पर्सन्स फ्रॉम सेंट मेरी मार्क्स टू इनविजिलेट इफ दैट्स. सो कौन ये आइडिया दे रहा है कि गवर्नर बोल रहे हैं कि हम इनविजिलेटर के लिए किसी भी सेंट मेरी मैक्स कोई चर्च है वहाँ से किसी भी पार्सन को मंगवा सकते हैं. वहाँ पे बहुत सारे पार्सन्स हैं एंड दे कैन एनी वन कैन इनविजिलेट द एग्जामिनेशन. फाइन येस दे सीम टू हैव अ लॉट ऑफ पार्सन्स देयर डोंट दे? द टू मैन चकल्ड गुड नेचरली एंड द सेक्रेटरी हैड अ फाइनल थॉट. एट लीस्ट देयर इज वन थिंग, यू शुडंट हैव मच ट्रबल कीपिंग हिम इन कम्युनिकेडो, शुड यू? सो ये सारी बातें होती हैं और वो दोनों हंस रहे हैं एंड दे आर फाइन विद द आइडिया. और अल्टीमेटली एक आखिरी सवाल पूछते हैं सेक्रेटरी ऑफ द एग्जामिनेशन बोर्ड. व्हाट डज ही आस्क दैट? आई होप यू डोंट हैव मच ट्रबल इन कीपिंग हिम इन कम्युनिकेडो. नाउ व्हाट इज इन कम्युनिकेडो? इट इज़ मेकिंग कम्युनिकेशन विद आउटसाइडर्स नॉट पॉसिबल फॉर द प्रिजनर हु हैज़ बीन कन्फाइंड इन जेल.
क्यों? क्योंकि अगर वो दूसरे लोगों से बात करेगा, दूसरे लोगों से बात करेगा, इंटरैक्ट करेगा, तो मे बी ही कैन ट्राई टू एस्केप बाय ट्रांसफरिंग इंफॉर्मेशन इन एंड आउट ऑफ द प्रिजन. ओके, सो द सेक्रेटरी इज ट्राइंग टू मेक श्योर कि वो किसी से बात ना करे, एंड ही इज आस्किंग द गवर्नर टू मेक श्योर दैट ऐसा ना हो. ओके, सो द गवर्नर chuckled politely once more, reiterated his thanks, and slowly cradled the phone. Evans. Okay? So, governor को जब वो ये पूछते हैं कि आप आई होप यू हैव नो प्रॉब्लम इन कीपिंग हिम कम्प्लीटली आइसोलेटेड, ठीक है, तो गवर्नर इसको बहुत लाइटली लेते हैं और वो हंसते हैं, एंड देन ही सेज दैट थैंक यू फॉर एक्सेप्टिंग माई रिक्वेस्ट, ये सब बोल करके वो फ़ोन रख देते हैं. ओके, सो यहाँ पे वो जो हंस रहे हैं इस बात पे कि कोई कम्युनिकेशन ना हो पाए, सो दिस इज शोइंग द ओवर कॉन्फिडेंस ऑफ द गवर्नर, ओवर कॉन्फिडेंस इन दिस केस इन डीलिंग विथ इवेंट्स. ओके, कि वो इस बात को बहुत लाइटली ले रहे हैं, अरे ऐसा कुछ नहीं होगा सॉर्ट ऑफ एटीट्यूड. ओके, सो ऑफन वी सी दैट ओवर कॉन्फिडेंस कैन लीड टू ग्रेट प्रॉब्लम्स. ओके, सो मूविंग ऑन. Evans the break, as the prison officers called him. Thrice he'd escaped from prison, and but for the recent wave of unrest in the maximum security establishments up north, he wouldn't now be gracing the governor's premises in Oxford. So, यहाँ पे हमें author क्या information दे रहे हैं? कि इवेंस जो है उसका उसको जनरली जेल के जो अथॉरिटीज़ हैं वो उसको किस नाम से बुलाते हैं? इवेंस द ब्रेक, क्योंकि वो जनरली भाग निकलता है हर प्रिजन से, और जितने भी उस एरिया के इम्पॉर्टेंट और मैक्सिमम सिक्योरिटी प्रिजन्स थे उन सब से वो 3 बार भाग चुका था. सो ही वॉज नाउ नेम्ड इन दिस मैनर, और वो थर्ड टाइम जब भागा तो वो उसको इस जेल में लाके बंद कर दिया गया. ओके, एंड द गवर्नर वॉज गोइंग टू मेक मेक एब्सोल्युटली सर्टेन दैट ही वुडंट बी डिसग्रेसिंग देम. सो नाउ द गवर्नर इज टेकिंग द चार्ज ऑन हिमसेल्फ, ये पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने ऊपर ले रहे हैं कि इस बार किसी भी हालत में ही इज़ नॉट गोइंग टू अलाउ दिस प्रिजनर टू एस्केप. ही इज़ मेकिंग श्योर अबाउट एवरीथिंग, ही इज़ मेकिंग एवरीथिंग सर्टन, ही इज़ मेकिंग जस्ट फूल प्रूफ प्लान, ऐसा प्लान जो फेल ना हो. ओके, सो दिस इज़ वॉट वी सी अबाउट द गवर्नर. Okay, not that Evans was a real burden, just a persistent nagging presence. He'd be all right in Oxford, though. The governor would see to that, would see to it personally. And besides, there was just a possibility that Evans genuinely was interested in O-level German. Just a slight possibility, just a very slight possibility. At 8:30 p.m. on Monday, 7 June, Evans' German teacher shook him by the hand in the heavily guarded recreational block, just across from D Wing. So, what are we being told? That the governor was to see to it personally के इवेंस इस बार ना भाग पाए, एंड वो ये भी सोच रहे हैं कि कहीं ना कहीं ऐसा हो सकता है कि वाकई में ही इज इंटरेस्टेड इन लर्निंग द जर्मन लैंग्वेज, द बेसिक्स. वॉट इज ओ लेवल और जीरो लेवल जर्मन? इट इज द बेसिक जर्मन लैंग्वेज, बेसिक लेवल. ओके, सो वो ये सोच रहे हैं कि मे बी हम लोग गलत सोच रहे हैं, एंड इवेंस जो है वो रियली इनोसेंट है, एंड ही रियली वॉन्ट्स टू लर्न द लैंग्वेज. ओके, एंड ही इज़ नॉट प्लानिंग एनी सॉर्ट ऑफ एस्केप. सो ही हैज़ दिस आइडिया ऑल्सो इन हिज माइंड, एंड दिस इज काइंड ऑफ मेकिंग हिम समवॉट रिलैक्स्ड कि ऐसा कुछ नहीं होगा, वो भागेगा नहीं, ही इज़ अ वेरी इजी सॉर्ट ऑफ अ फेलो, ही इज़ नॉट अ रियल बर्डन. ऑल दिस सॉर्ट ऑफ थिंग्स आर कमिंग टू हिज माइंड. ओके, एट 8:30 p.m. ऑन मंडे 7 जून, इवेंस German teacher shook him by the hand in the heavily guarded recreational block just across from D Wing. Guten Glück, Herr Evans. Pardon, I said. Good luck for tomorrow. Oh, thanks. Danke schön. So, what is the German teacher telling Evans? Ki, good luck for your exam. तो इवेंस भी उसको आंसर करते हैं, एंड ही सेज थैंक यू. ओके, थैंक यू, एंड ही इज़ लाइक हैप्पी दैट ही इज़ अबाउट टू गिव द एग्ज़ाम. यू हैवंट अ कैट इन हेल्थ चांस ऑफ गेटिंग थ्रू ऑफ कोर्स, बट आई मे सरप्राइज एवरीबॉडी, सेड इवेंस. सो इवेंस के जो टीचर हैं, जर्मन टीचर, वो उसको गुड लक विश कर रहे हैं, ऑल द बेस्ट बोल रहे हैं, अगले दिन उसका एग्ज़ाम है. ओके, ऑन द नेक्स्ट डे, दैट इज़ 8 जून,
And the teacher is wishing him and he's saying thank you. And the teacher also adds that you really have no chance in passing the exam. Okay, so the teacher knows कि उनका वो किस लेवल पे है, हाउ मच ही हैज़ लर्न एंड एवरीथिंग. सो वॉट डज इवेंस रिप्लाई, ही सेज दैट आई मे सरप्राइज एवरीबडी, कि ऐसा हो सकता है कि मैं इस एग्जाम को पास कर लूँ, मैं ये क्वालिफिकेशन अचीव कर लूँ. ओके, एंड दिस ऑल्सो हैज़ अनदर मीनिंग. आई मे सरप्राइज एवरीबडी का एक और मीनिंग हो सकता है, एंड वॉट इज दैट, ही मे सरप्राइज अ पीपल बाई नॉट ओनली पासिंग द एग्जाम बाय बट बट बाय सम अदर वेज, ही मे हैव सम अदर प्लान इन हिज माइंड, वी डोंट नो. ओके, सो एज वी हैड टॉक्ड इन द थीम्स दैट दिस ह्यूमर इज एन इम्पॉर्टेंट आस्पेक्ट इन इवेंस पर्सनैलिटी, वो बहुत ह्यूमर के तरीके से हर बात को बोलते हैं और उनके उनकी जो वर्ड्स होते हैं उसका जनरली डबल मीनिंग्स होता है. सो मे बी इट दिस लाइन, दिस सेंटेंस, आई मे सरप्राइज एवरीबडी ऑल्सो हैज़ अ डबल मीनिंग. सो वी डोंट नो, वी विल फाइंड आउट इन द नेक्स्ट लेक्चर होपफुली, बिकॉज टुडे वी विल पॉज ओवर हियर. सो दिस इज पेज नंबर 72, एंड इन द नेक्स्ट लेक्चर वी विल स्टार्ट फ्रॉम हियर इट सेल्फ. एंड लाइक ऑलवेज आई रिक्वेस्ट यू टू रीड द चैप्टर, बिकॉज इट इज़ क्वाइट अ लॉन्ग चैप्टर एंड इट विल रिक्वायर योर रीडिंग नेसेसरली टू अंडरस्टैंड द चैप्टर इन द बेस्ट पॉसिबल मैनर. और आप लोग ये मत समझिए कि ये चैप्टर बिल्कुल ही बोरिंग है, इट इज़ अ वेरी इंटरेस्टिंग चैप्टर. इफ़ यू जस्ट गिव इट वन रीड, यू विल बी लाइक इंस्पायर टू रीड इट अगेन एंड अगेन, ये इतना इंटरेस्टिंग है. ओके, सो आई होप यू विल रीड द चैप्टर एंड Hopefully we will meet in the next lecture and continue with the chapter. So until then, take care of yourselves. Thank you and see you.